भाई जॉन डियर 50 डी है और ये है 2023 मॉडल, बिल्कुल नया ट्रैक्टर। इसको चलाकर देखेंगे डोली गांव के अंदर, देखते हैं परफॉर्मेंस है वो कैसी होता है। पूरा उठाएंगे भाई, पूरा चला दिखाएंगे। 3 नंबर लो के अंदर। चल रहा है भाई, पूरा ट्रैक्टर है ना उठ के चल रहा है।